हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टस्क्यू डीएक्स डीटी टेबलेट के बारे में। यह एक डिस्पेंसेबल टेबलेट होती है जो ड्राई कफ को यानी सूखी खांसी को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। इसके डोज की बात की जाए तो यह टेबलेट बड़ों में एक गोली दिन में 2 से 3 बार दी जाती है। इसमें कंपोजिशन की बात की जाए तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, क्लोरफेनिरामाइन मिलेट और फेनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है।